پرندوں کا سائز ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے جی آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی بہت چھوٹے سائز کے ہیں کچھ جو ہیں وہ بڑے بڑے سائز کے ہوتے ہیں چیلیں دیکھ لیں یہ بڑے سائز کی ہیں جبکہ یہ سانگ برڈ جو باقی جو ہیں یہ بہت چھوٹے چھوٹے سائز کے ہوتے ہیں اب اس میں مسلز کیا کرتے ہیں بیسکلی بچے جو مسلز کا تعلق ہے مسلز اپنے اندر سٹور کرتے ہیں یہ پچھلی سلائیڈ پہ شاید ہے You are now unmuted. تمام لوگوں کو آپ لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں چلیے سلائیڈ نہیں شو ہو رہی ہے ڈائیگرام سٹاپ ہو گیا میں کر نہیں چینج ہو رہی ہے ہو گئی ہے سر کیلٹن کے بعد یہ مسل تھا یہ درد دیکھ لیں یہ بڑا مسل یہ جو گوشت ہوتا ہے برڈز کے اندر جو سب سے مضبوط مسلز ہوتے ہیں وہ فلائٹ مسلز ہوتے ہیں یعنی وہ کہ جو اڑنے میں برڈز کو کام کرتے ہیں جو اڑنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں کبھی دیکھیں پرندہ آپ نے شکار کیا ہو یا آج باہر جا کے دکان پہ دیکھیں مرغی کے جو نچلا پورشن ہوتا ہے خاص طور پر چینج کون چینج کر رہے ہیں یار یو آر ناؤ میوٹڈ جو مسل ہوتے ہیں بیسکلی یہ سٹرنم یہ جو نیچے کی طرف بون ہوتی ہے اور کلیویکلز کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں اور یہ اٹیچمنٹ ہیومرس کے ساتھ جاتی رہتی ہے اب تو ہیومرس ہوتی رہتی ہے اچھا پھر اس میں فیزیولوجیکلی یہ جو مسلز ہیں سٹرنم کے ساتھ جو اٹیچ ہیں یہ فلائٹ کے لیے زیادہ مددگار ہوتے ہیں اس لیے انہیں فلائٹ مسل بھی کہتے ہیں اب اس میں فلائی بھی جس وقت کر رہے ہوتے ہیں مسٹ کنٹریکٹ کوئکلی اور یہ دوسرے کے ساتھ آپ کو پتا نا مسلس کی بناوٹ کیا ہوتی ہے ایکٹن ہوتی ہے مایوسن ہوتی ہے ایک دوسرے کے اوپر وہ سلائڈنگ کرتے ہیں ٹھیک ہے جی بلیک جو بینڈ بنتے ہیں تو بینڈنگ ہوتی ہے تو اس میں ان میں یہ مسل جو فلائٹ مسل کنٹریکٹ کرتے ہیں کوئکلی اینڈ فٹیگ ویری سلولی ٹھیک ہے جی اور اس میں بہت آہستہ آہستہ اس میں یہ تھکاوٹ ٹائپ پیدا ہوتی ہے جی ہوتا کیا بیٹا جی مسلس کے اندر کیا مسلس کے اندر مائٹوکانڈریا ہوتے ہیں ٹھیک ہے جو مائٹوکانڈریا کے اندر کیونکہ مائٹوکانڈریا بیسیکلی پاور ہاؤس کہلاتا ہے تو لارج کوانٹیٹیز آف اے ٹی پی اس کے اندر موجود ہوتی ہے ایڈینوسین ٹرائی فاسفیٹ موجود ہوتی ہے جو انرجی کے فارم میں ہوتی ہے اور انرجی فلائٹ کے وقت اس کو ریکوائرمنٹ ایک بیسک ریکوائرمنٹ ہے جس وقت یہ اڑ رہے ہوتے ہیں تو انہیں انرجی برڈس کو انرجی کی ضرورت ہوتی ہے اچھا اب دیکھیں جو عام طور پہ ہم یہ جو ڈومیسٹک برائلر وغیرہ کھاتے ہیں اس میں مسل جو ہے نا جی وہ زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں جی لیکن اس میں مضبوطی نہیں ہوتی جی وہ اسٹرانگ نہیں ہوتے جی ٹھیک ہے جی اب یہ کیونکہ وہ اڑتے نہیں ہیں جو پرندے اڑتے ہیں ان کے جو مسلز ہیں آپ دیکھیں وہ کالے رنگ کے ہوتے ہیں ریڈش ہوتے ہیں ٹھیک ہے اس کو پرندہ آپ شکار کر کے دیکھیں جج کو شکار کر کے لائے دیکھیں کہ اس کے مسلز سرخی مائل ہوتے ہیں جی لیکن یہ جو گھریلو مرغیاں یا برائلر ہیں اس کا جو گوشت ہے اس کے جو مسلز ہیں وہ وائٹ ہوتے ہیں جی تو وائٹ کا مطلب کہ یہ اس میں جو اس میں زیادہ مائٹوکانڈریا نہیں ہے اور اس میں ویسکولرائزیشن جو ہے وہ کم ہوتی ہے تو مسلز کا کیا جی کہ یہ اڑنے والے برڈز میں یہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتے ہیں جی یہ کلیویکل کے ساتھ اور سٹرنم کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں جی یہ فیزیولوجیکلی جب یہ پرندہ اڑتا ہے تو اس میں اڈاپٹیشن اس کی ہوتی رہتی ہے جی اور اس میں اڑنے والے جو برڈز ہیں اس میں
माइटोकांड्रिया में एटीपी की बहुत ज्यादा मिकदार होती है कि जो उसको मुसलसल एनर्जी प्रोवाइड करते रहते हैं, उस एनर्जी की प्रोविजन से परिंदा जो है वो अच्छे तरीके से वो फ्लाई करता है, थकता नहीं। तो ये था मसल्स का। अभी वो जब देख लेंगे उसके बाद में कर रहा था ना जी, ये देखें, ये है जी विशबोन, ये जो एंटीरियर जो अगला जो उसका पर होता है ना जी, उसके साथ ये अटैच है जी, ठीक है जी, इसको विशबोन फर्कुला कहते हैं। ये स्टर्नम है जी, और ये इसकी जो कील है, ठीक है जी, जो मसल्स हैं वो यहाँ से शुरू होते हैं स्टर्नम के साथ और कील के साथ अटैच होते हैं। इसी तरह इस रिब्स के साथ मसल अटैच होके यहाँ पर बैक तक जाते हैं, ठीक है जी। तो ये मसल अटैचमेंट ज्यादातर इसकी कहाँ होती है, इसकी स्टर्नम के साथ और विशबोन के साथ और उसकी रिब्स के साथ ये मसल अटैच होते हैं। तो उसके बाद मैं आपको पर्चिंग का बता रहा था, ये टेंडन्स हैं जी, ठीक है जी। यहाँ पर कभी आप इसका ये यहाँ से पाँव काट के इसका टेंडन पकड़े, उसको ऊपर की तरफ खींचे तो आप देखेंगे कि चारों उंगलियां उसकी जो है वो बंद और खोल, यानी उसका डिजिट्स जो है उसके क्लोज और ओपन होना शुरू हो जाते हैं जी। ये तजर्बा इसे कीजिएगा जी। उसकी गर्दन का हमने बात की है जी, गर्दन में ये पहली जो है वो एटलस कहलाती है, दूसरी एक्सेस कहलाती है, ये सर्वाइकल वर्टिब्री है जी। आप देखेंगे इसके अटैचमेंट ऐसी है कि इसकी जो गर्दन है वो आसानी के साथ इसको चारों तरफ बहुत आसानी के साथ ऊपर नीचे ये बर्ड जो है वो घुमा लेते हैं, ठीक है जी। मसल्स हो गया, फ्लाइट होगी, अब आ जाती है इसकी न्यूट्रिशन एंड डाइजेस्टिव सिस्टम। न्यूट्रिशन एंड डाइजेस्टिव सिस्टम रेविनस एपेटाइटस मोस्ट बर्ड जो है ना जी, ये खाते रहते हैं जी, मुसलसल खाते रहते हैं, चुभते रहते हैं जी, जिस वक्त ये इनका जो आते हैं लैंडिंग करते हैं या सुबह के वक्त रात के तरफ। अब जब ये ज्यादा खाते हैं तो क्या होगा कि इनका जो मेटाबॉलिक रेट है वो बढ़ जाता है जी। जब मेटाबॉलिक रेट बढ़ेगा यानी सेल के अंदर जब ये प्रोसेसेस होंगे, सेल के अंदर ये रिएक्शंस होंगे, तो क्या हो जाएगा कि उसमें एनर्जी पैदा होती है जी, उसमें एनर्जी के साथ हीट पैदा होती है जी, एंडोथर्मी होती है जी, ठीक है जी। जब वो हीट पैदा होती है, एनर्जी पैदा होती है, तो फिर वो बर्ड्स उड़ने के काबिल हो जाता है। अच्छा, अब इनकी खुराक आप देखते हैं, इनकी फूड जो है वो भी एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है जी। मसलन आपके यहाँ पर सामने हमिंग बर्ड की मिसाल दी हुई, सारा दिन कॉन्स्टेंटली ये क्या करता है जी कि एक फूल से दूसरे फूल की तरफ, ठीक है जी, एक पौधे से दूसरे पौधे पर ये मुसलसल उनका जो रस है फूलों का वो चूसता रहता है जी। लेकिन जिस वक्त वो फ्लाई कर रहा है, आप उसके पर गौर से देखें तो उसके परों की मूवमेंट आप चेक नहीं कर सकते, बहुत तेज उसकी परों की मूवमेंट होती है। तो जब परों की मूवमेंट ज्यादा होती है तो वो एनर्जी भी उसी हिसाब से उसके जिस्म में से रिलीज होती रहती है। और फिर रात को जिस वक्त वो नहीं कुछ खाता पीता, उस वक्त क्या होता है कि उसका जो मेटाबॉलिक रेट है, उसका जो मेटाबॉलिज्म है वो इतना स्लो हो जाता है कि रात के पिछले पैर, ठीक है जी, वो एक बेहोशी की हालत में चला जाता है जिसको टॉर्पिड कहते हैं, TORPID। उसमें उसका टेम्परेचर भी कम हो जाता है, उसका रेस्पिरेटरी रेट भी कम होता है, लेकिन अगली सुबह जिस वक्त उस पर कोई हीट पड़ती है, कोई रोशनी पड़ती है, तो वो क्या करता है कि उसमें दोबारा एनर्जी आना शुरू हो जाती है और वो इस काबिल हो जाता है कि वो फ्लाई करके दोबारा एक किसी दूसरे
जगह पर जाकर अपनी फीट जो है ना जी वो ले सकें। अब हम ये भी देखते हैं कि मुख्तलिफ बर्ड्स में जो उसकी बिल्स हैं, जो उसकी वो चोंचे हैं, ठीक है, जो उसका जो जुबान है, उसका बनावट, उसका साइज, उसकी वैरायटी एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। ये मॉडिफिकेशन क्यों है? ये मॉडिफिकेशन उसकी फीडिंग हैबिट्स की वजह से भी है और उसकी फूड सोर्सेज के वो क्या खाना है, और खास तौर पर ये कि उसने किस जगह पर रहना है, उस हिसाब से ये उसकी चोंचों की बनावट होती है। मसलन आप देखते हैं कि कुछ परिंदे ऐसे हैं कि जो बड़े दरख्त हैं उसका जो तना होता है उसके अंदर सुराख बनाकर रहते हैं, तो सुराख कोई उन्हें बना के नहीं देता, वो खुद बनाते हैं अपनी चोंच, मुसलसल चोंच मार मार के उसकी जो बार्क है उसको उतार के। मसलन ये वुड पैकर है, ठीक है जी, पाकिस्तान में पाया जाता है जी। इसकी जो जुबान है वो बार्ब है, उसके ऊपर छोटे छोटे कील है, छोटे छोटे उसके ऊपर उभार है, ठीक है जी। वो क्या करता है, जब चोंच मारता है तो साथ ही अपनी जुबान से जो कचरा होता है, ग्रब्स होता है, वो जो बार का उसको अपनी जुबान से दरख्तों से नीचे फेंकता रहता है जी, ठीक है जी। इस तरह वो एक्सिबेट करता है दरख्तों के अंदर सुराख करता है। इस तरह ये एक सैप सक करता है, हमारे यहाँ नहीं पाए जाते। ये भी ट्रीज के अंदर होल्स करते हैं जी, ये भी क्या करते हैं जी, अपनी चोंच से उसको सुराख करते हैं, और जो उसके अंदर मटेरियल होता है उसको अपनी जुबान की मदद से नीचे की तरफ फेंकते रहते हैं जी। फिर हमिंग बर्ड की जो टंग है, जुबान है, वो क्या करती है, वो नेक्टर फीडर है, वो जूस चूसते हैं जी सिर्फ, ठीक है जी। तो वो एक्सट्रैक्शन करते हैं उस नेक्टर का फूलों में से, अपनी जुबान और अपनी चोंच उस फूल के अंदर डाल देते हैं और वहां से वो रस चूसते रहते हैं। फिर उसके बाद बर्ड्स में अगर हम देखें तो चोंच के बाद उसका इसोफेगस स्टार्ट होता है। अब कुछ बर्ड्स ऐसे हैं जिसमें इसोफेगस जो है, ठीक है जी, उसमें डाइवर्टिकुलम जो है, एक जो राउंड ऐसा शेप है उसको क्रॉप कहते हैं जी, क्रॉप, सी आर ओ पी, क्रॉप के जी के परिंदा देखें कि जिस वक्त दाना चुग रहा होता है तो बहुत स्पीड में होता है, तेज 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 वो दाने खा रहे होते हैं, इसलिए उन्होंने इर्द गिर्द भी देखना है, कोई प्रेडेटर ना जाए, तो उन्हें उड़ा ना जाए, तो वो फौरी तौर पर जितने भी बीज, जितने भी सीड्स वो खाता है वो अपने क्रॉप में स्टोर कर लेता है, यानी जो क्रॉप है एक उसका स्टोर हाउस है जी, तो ज्यादा मिकदार में वो खाने के बाद उसको उस क्रॉप में डाल देता है, और उसके बाद फिर किसी महफूज जगह पर बैठ के उस क्रॉप को, उस क्रॉप में जो मील है, जो फूड है, उसको आहिस्ता आहिस्ता डाइजेस्ट करता रहता है। फिर आपने एक लफ्ज़ सुना होगा पिजन मिल्क, वो कुछ मैमल नहीं है, दूध है, बल्कि वो उसके जो दोनों मेल और फीमेल हैं उनके जिस्म के अंदर क्रॉप में एक खास किस्म का लिक्विड सेक्रेट होता है, वो जो बहुत ही छोटे बच्चे होते हैं जो दाना नहीं खा सकते, तो ये जो पिजन मिल्क है ये आता कहाँ से है, ये उसी फीड से, उसी बीजों से जो उन्होंने खाए होते हैं, तो एक मिक्सचर सा बन जाता है, इस तरह ये बच्चे, इंसान का बच्चा है ना जी, ये जब छोटा होता है तो वो दलिया टाइप जो होते हैं चीजें, वो पोरेज जो है, ठीक है जी, वो दूध में डाल के बहुत सॉफ्ट हो जाता है जिसको वो खाते हैं, तो ये भी नेचुरली अपने मुंह से उसको बड़ा सॉफ्ट कर लेता है बीजों को, और फिर वो अपने बच्चों को, खास तौर पर वो न्यू बॉर्न जो बच्चे होते हैं उसको खिलाता है, ठीक है जी, उस वक्त तक खिलाता रहता है जब तक बच्चे खुद दाना चुगने के काबिल नहीं हो जाते। फिर एक परिंदा है जिसको सीडर वैक्सविंग कहते हैं जी, हमारे यहाँ नहीं पाया जाता, वल्चर अलबत्ता हमारे यहाँ पाए जाते हैं जी। इनमें क्या होता है कि इसमें भी स्टोरेज काफी ज्यादा होती है, कार्निवोर है, ठीक है जी, तो ये इनके जिस्म के अंदर भी ये स्टोरेज होती है, बाद दफा पूरे का पूरा जो बर्ड है, इंसेक्ट है, उसको जिस्म के अंदर डाल लेते हैं, उसके बाद फिर इसको अंदर ही अंदर इसको एब्जॉर्ब करते हैं। फिर ये इंसेक्ट ईटिंग जो होते हैं, ये जो कीड़े खाने वाले बर्ड्स होते हैं, इसके अंदर ये ज्यादा डिवेलप नहीं होता, क्योंकि इंसेक्टिवोरस बर्ड जो है ना जी, वो
आराम से एक इंसेक्ट लेते हैं उसको खाते हैं, तो वो क्योंकि स्पीड से जिस्म के अंदर नहीं डालते इसलिए उसमें ये जो क्रॉप है ये मौजूद नहीं होता है। फिर उसके बाद आ जाता है स्टोमिक बर्ड्स का, उसमें भी दो रीजन होते हैं, ठीक है जी। आपको पता है जितने भी ये एनिमल हैं जिनके स्टोमिक हैं उसमें से गैस्ट्रिक जूस जो है ना जी वो सेक्रेट होता रहता है जी। तो गैस्ट्रिक जूस क्या करता है जी, इनिशियल जो डाइजेशन है उसका प्रोसेस करता है, इंसानों के अंदर भी ये मौजूद होता है। फिर उसके बाद एक मजबूत सा बर्ड्स के अंदर आ जाता है गिजर्ड, सख्त किस्म का होता है, ठीक है जी, मस्कुलर वॉल्स होते हैं जी। कभी भी को ये जो वाइल्ड बर्ड है खासतौर पर ये कहीं आपका मरा हुआ मिले तो आप उसका जो पेट चाक के उसमें से गिजर्ड जो है इसको पोटा भी कहते हैं, वो पोटा आप काटें तो उसके अंदर आपको छोटे छोटे पत्थर भी मिलेंगे जी। गांव में चबाते हैं ना, गांव में जब हम ये छोटे चिड़िया आती थी उसकी शिकार कर देते ना तो उसके अंदर वो स्टमक टाइप का वो जिस तरह मतलब वो उसमें नहीं होता, या हम मुर्गी का काटते पोटा उसके ऊपर एक लेयर चढ़ी होती उस तरह सेम टू सेम उस तरह होता था वो भी। हाँ जी हाँ जी, लेकिन उसको अगर अंदर तक काटे पोटे के अंदर तक जहाँ पे दाने मौजूद होते हैं बीज होते हैं उसमें देखें तो उसमें छोटे छोटे पत्थर होते हैं जी, वो पत्थर वो बर्ड जो है वो खुद खा के अपने उसमें पहुंचाता है, इसलिए कि जो सीड्स हैं इसको तोड़ने के लिए ग्राइंडिंग प्रोसेस के लिए वो छोटे छोटे पत्थर बड़े जरूरी होते हैं जी, ठीक है जी। अच्छा, फिर उसके बाद उसके मेदे में ही एंजाइमेटिक एंजाइम सिक्रीट होते हैं जी, ठीक है जी, एब्जॉर्प्शन होती है इंटेस्टाइन में होता है जी। तो जो सिक्रीशंस हैं ये कॉन्टिन्यूसली यानी लिवर पैनक्रियाटिक जो है जूस वो भी होता है लिवर जो सिक्रीट करता है, तो ये सिक्रीशन जो है ये भी उस डाइजेशन के प्रोसेस को कंटिन्यू रखती हैं। डाइजेशन के साथ साथ जो स्मॉल इंटेस्टाइन में ये फूड आती है तो फिर ये एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस होता है। फिर उसके बाद एक ब्लाइंड एंडिंग सैक्स होती हैं जी, ठीक है जी, वो क्या करती हैं वो सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए होती हैं जी। सेलुलोज क्या होता है, ये जो पत्तों के अंदर मौजूद होता है घास के अंदर जो मौजूद होता है जी, ठीक है जी। तो ये अनडाइजेस्टेड जो फूड होती है ये क्लोका अब जो उसकी क्लोकल ओपनिंग होती है उसमें से वो एक्सपेल करता है जी। लेकिन एक चीज खास तौर पर यहाँ पर समझने की जरूरत है कि उल्लू देखे हुए हैं जंगल में, जो उल्लू होते हैं देखे हैं किसी ने, तीनों सो गए। उल्लू जो है उसमें वो पैलेट्स होती है जी, मतलब उल्लू जो है वो जब कोई चीज खाता है तो वो सारी की सारी जो उसकी अनडाइजेस्टेड फूड है वो अपने क्लोकल में से नहीं पास करता बल्कि मेदे में जब उसकी फूड होती है तो वो जब ये कोई चूहा खाता है तो उसकी हड्डियां होती हैं या कोई इस तरह की जो सख्त किस्म की बोन होती है, फर होती है, बाल होते हैं, फेदर होते हैं, तो वो अपने क्लोकल ओपनिंग में से नहीं निकालता बल्कि वो डाइजेशन के प्रोसेस में ये सारी चीजें उसके मुंह से अपने जो पैलेट्स हैं वो अपने मुंह से निकालता रहता है और वो जहाँ कहीं इसका घोंसला होता है कभी आप उसके पास देखें तो उसके काफी ज्यादा जो अनडाइजेस्ट जिसको तोड़ नहीं सकता जो एब्जॉर्ब नहीं हो सकती, बाल जो होते हैं ये एब्जॉर्ब नहीं होते डाइजेस्ट नहीं होते, पर जो है ये डाइजेस्ट नहीं होते ना एब्जॉर्ब होते हैं, तो वो मुंह के जरिए इन्हें निकाल देता है जी, बाहर की तरफ फेंक देता है जी। फिर उसमें बर्ड्स आर ऑफन ग्रुप्ड बाय देयर फीडिंग हैबिट्स, ठीक है जी, ग्रुपिंग की शक्ल में वो फीड करते हैं जी। तो वो ये भी पॉसिबल है कि जो एक परिंदा है वो अपनी लाइफ के दौरान मुख्तलिफ किस्म की फीड इस्तेमाल करता है, जिस तरह हमने पहले भी एम्फीबियन में देखा था कि कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यानी पेरेंट्स के साथ कंपटीशन से बचने के लिए बच्चे जो है हर्बीवोर होते हैं, इसी तरह बर्ड्स भी अपनी लाइफ हिस्ट्री में अपनी जो डाइट है उसको चेंज करते रहते हैं, जो फूड अवेलेबल हो उसके मुताबिक वो उसको खाते हैं। मसलन रॉबिन्स हैं हमारे यहाँ नहीं पाई जाती नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है जी, ये जिस वक्त वॉर्म्स ये जो सुंडियाँ होती हैं ये अवेलेबल होती हैं तो इसको खा लेता है, जब इन्वर्टिब्रेट्स अब सुंडियाँ नहीं होती इन्वर्टिब्रेट होते हैं तो उन्हें खाना शुरू कर देते हैं जी। सर्दियों में क्योंकि ना इंसेक्ट्स होते हैं ना वॉर्म्स होते हैं उस वक्त ये जो बेर की तरह के ना छोटे छोटे फ्रूट होता है जिसको बेरीज कहते हैं जी,
तो ये रोबिन वो खाना शुरू कर देता है। यानी इसमें भी क्या हो गया, हम ये समझ सकते हैं कि वो इलाके जहाँ पर कॉन्स्टेंटली एक तरह की फूड अवेलेबल नहीं होती, बर्ड्स वहां पर अपनी फूड को चेंज करते रहते हैं या अपना बिहेवियर चेंज करते रहते हैं। जो फूड अवेलेबल हो जिद नहीं करते कि हमने